इस मैजिक कार को बिना किसी कंट्रोलर के अपने हाथों से चला सकते हो एंड इसके फीचर्स आप गिनते गिनते थक जाओगे। फर्स्ट, इसके साथ ये नॉर्मल कंट्रोलर मिलता है जिससे आप मजे ले सकते हो, स्पीड काफी अच्छी है। नेक्स्ट, आप 360 टर्न जैसे स्टंट्स भी कर सकते हो। सेकंड, इसके साथ ये रेस ट्रैक मिलता है, तो बटन प्रेस करते ही ये ऑटोमेटिक ट्रैक को फॉलो करती है। थर्ड, साथ ही बॉक्स में ये बॉल भी मिलते हैं जिसे कहीं भी थ्रो करोगे तो कार उसे फॉलो करेगी और कई बार तो नीचे भी गिर जाती है। फोर्थ, आप अपने हैंड के थ्रू इस आरसी कार को फॉलो भी करवा सकते हो। फिफ्थ, आप इसके पास कोई भी ऑब्जेक्ट यानी कि हाथ, बॉल कुछ भी लाओगे तो ये दूर भागती है, जो बच्चों के लिए काफी फन एक्टिविटी हो सकती है। बेस्ट पार्ट है आप इसे टाइप सी से चार्ज कर सकते हो। ये क्रेजी वैल्यू फॉर मनी आरसी कार का लिंक चाहिए तो कमेंट कर दो मैजिक कार।